हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विद कुंदन। और आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ मटन पाए की बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी रेसिपी। दोस्तों, सर्दियों में मटन के पाए बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होते हैं। इसके काफ़ी सारे बेनिफिट हैं, जैसे कि एक जिसके भी जोड़ों में दर्द होता है वो बहुत जल्दी इसे ठीक कर हो जाते हैं। डॉक्टर भी खाने की इसको सलाह देते हैं और इसको खरोड़े भी बोलते हैं हम। खरोड़े का सूप आपने सुना होगा। तो दोस्तों, रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। हमने बहुत ही कुछ उसमें ट्विस्ट डाला है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। लेट्स स्टार्ट।